हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ बीके। स्वागत है आप लोगों का मेरे इस चैनल पे। आप लोग देख सकते हैं मेरे सामने दो टावर स्पीकर रखा है। आज हम इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। इसका जो मेन ड्राइवर है इसका अंदर 6.5 इंच के 4 वूफर है और 2 ट्विटर है, 4 इंच के 2 ट्विटर है। और इसके अंदर जो आईसी यूज़ किया गया है वो 7294 आईसी यूज़ किया गया है। सिंपल सा कनेक्शन है। ये जो ब्लू कलर की वायर है हमारी इस टावर स्पीकर का वायर है। और ये एलईडी के लिए है, सामने फ्रंट में एक एलईडी है उसका है। और ये हमारा एक फ़ैन लगा हुआ है। हीटसिंक काफ़ी मोटा है। चलिए स्विच को ऑन करते हैं। Play by USB drive. हम यहाँ से मूड को चेंज कर लेते हैं। ब्लूटूथ मूड पे इसको लाएंगे। ब्लूटूथ मूड पे ऑन हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं टावर स्पीकर ऑन हो चुका है। यहाँ पे ब्लूटूथ मूड पे है और यहाँ पे इंडिकेटर शो हो रहा है। 6.5 इंच की 4 वूफर है, दो ट्विटर है, 4 इंच के 2 ट्विटर है, 6.5 इंच के वूफर है। चलिए एक सॉन्ग प्ले करके साउंड टेस्ट करते हैं। अगर मेरे चैनल पे कोई फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो को देख रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर इसके सॉन्ग आपको अच्छा लगे तो फिर कमेंट करके ज़रूर बताना। इसका बेस बहुत ज़्यादा है, आप लोगों को सुनाई देगा। अभी मैं एक सॉन्ग प्ले करता हूँ। मैं एक NCS का सॉन्ग चलाया हूँ, बाद में एक हिंदी सॉन्ग चलाएंगे। इसका जो वॉल्यूम है फुल है। अब चलो सॉन्ग को प्ले करते हैं। आप लोगों को इस टावर स्पीकर की साउंड क्वालिटी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बोलना। इसी नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको पूरा खोल के आप लोगों को दिखाऊंगा इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स लगा हुआ है। तब तक के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।